खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी या ठंड के कारण हो सकती है। इन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आप अपनी किचन में मौजूद घरेलू नुस्खों की मदद ले सकते हैं। चलिए जानते हैं सर्दी खांसी जुकाम होने पर किन घरेलू नुस्खों को अपनाना चाहिए। सर्दी जुकाम या फ्लू हो जाए तो ये चीज़ें ज़रूर खाएं। बहती नाक, गला खराब, गले और बदन में दर्द, ये सब सर्दी जुकाम और फ्लू के लक्षण हैं। इसी दौरान भले ही खाने में मन ना हो, लेकिन इन चीज़ों को खाने से आपको आराम जरूर मिलेगा। चिकन सूप कोल्ड और फ्लू के लिए बेस्ट फूड है चिकन सूप। वायरल से लड़ने की ताकत मिलती है इस सूप से। टमाटो सूप, अगर आप वेजिटेरियन हैं तो ये सूप की जगह टमाटर का सूप पिएं, इससे भी कोल्ड जल्दी ठीक होगा। विटामिन सी से भरपूर चीज़ें जैसे खट्टा फल, ब्रोकली, पपीता, टमाटर और स्प्राउट्स खाना भी फायदेमंद। लहसुन और प्याज और लहसुन के टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर कर सर्दी जुकाम से लड़ने में मदद करता है। अदरक वाली चाय, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी से भरपूर अदरक वाली चाय भी कॉमन कोल्ड और फ्लू कोल्ड को ठीक करने में मददगार है। शहद, नेचुरल एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी से भरपूर शहद भी कोल्ड और खराब गले को ठीक करने का बेस्ट फूड है। जिंक टैबलेट्स, अगर आप कोल्ड शुरू होने के दिन से ही जिंक टैबलेट का सेवन करें तो आप जल्दी ठीक होने के चांस बढ़ जाते हैं। कद्दू के बीज, आप चाहे तो कद्दू के बीज और काबुली चने जैसी चीज़ें भी खा सकते हैं जिसमें ढेर सारा जिंक होता है।